बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। होम्योपैथी स्टेप हेड पर मैं आप तमाम दोस्तों को एक बार फिर से वेलकम करता हूँ। दोस्तों, मौसम चेंज है और सीज़न के हवाले से जिस तरह से गले के मसाइल, खांसी, फ्लू और नेटिस, ये सारी चीज़ें सीज़न के साथ चल रही हैं। तो इस सिलसिले में आज हम जो बात करेंगे वो खांसी पर करेंगे। खांसी की जो अक़साम होती हैं, खांसी की जो वजूहात होती हैं और खांसी की जो मेडिसिन होती हैं, तो इस बारे में आज डिटेल करेंगे। तो मैं डॉक्टर शाहिद मलिक, आइए शुरू करते हैं। जी दोस्तों, आज बात हो रही है खांसी के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मुकम्मल पहुंचता रहे। दोस्तों, हमारे सीनियर्स कहा करते थे कि अगर खांसी का पेशेंट आपके चैम्बर में दाखिल हो और डॉक्टर के कमरे में अगर खांसी का पेशेंट आए तो डॉक्टर को खांसी करते हुए जब वो पेशेंट खांसी करेगा तो उसको समझ जाना चाहिए कि ये खांसी का पेशेंट किस मेडिसिन का है। उसे उसकी हिस्ट्री लेने की ज़रूरत ना हो, तो तब आप एक अच्छे डॉक्टर बन सकते हैं। तो अपने उन सीनियर्स और उस असातिज़ा की जो दी हुई इल्म है उस हवाले से कुछ चंद एक चीज़ें जो है मैं वो आपको शेयर करना चाहता हूँ कि खांसी की कितनी अक़साम होती हैं और खांसी की क्या क्या साइन और सिम्टम्स होते हैं और उनकी क्या क्या मेडिसिन होती हैं। तो उनके बारे में मैं आपको थोड़ा सा डिटेल कर देता हूँ। तो दोस्तों, बात करते हैं कैप्सिकम के बारे में। कैप्सिकम जो मेडिसिन है और उसका जो पेशेंट होगा उसकी जो खांसी होगी और उसके अलामत जो होंगी, जो ही आपके पास पेशेंट रिपोर्ट होगा तो वो खांसी जब भी करेगा तो वो एक अज़ा को पकड़ेगा। खांसी करने के बाद जो ही खांसी रोकेगा तो वो फ़ौरन किसी अपने अज़ा को पकड़ लेगा। तो जब दोबारा उसको खांसी आएगी तो फिर वो दूसरी जगह पर हाथ रखेगा, वो सीने पर हाथ रखता है या किसी और जगह पर हाथ रखता है। तो एक अज़ा के बाद, एक खांसी के बाद वो दूसरे अज़ा पर उसको पकड़ेगा। मतलब यह है कि उसको हर खांसी के बाद एक दर्द की लहर जिस्म के मुख्तलिफ हिस्से से महसूस होती है। तो जब उसको ये खांसी के साथ दर्द की लहर महसूस होती है तो वहाँ पर वो उस जगह को, उस अज़ा को पकड़ता है। तो अगर आपके पास इस किस्म का पेशेंट रिपोर्ट होता है या आपके पास सामने ऐसा कोई पेशेंट है तो वहाँ पर आप कैप्सिकम जो है वो अच्छे से सजेस्ट कर सकते हैं। इसी तरह से अगर हम हायोसेमस मेडिसिन को देखते हैं तो हायोसेमस का जो पेशेंट होगा उसकी जो खांसी होगी वो बहुत भारी होती है और बहुत ज़ोर से उसकी खांसी होती है। इतनी ज़्यादा होती है कि अगर वो घर में है तो बाहर वाले लोग भी हैं, घर के बाहर के जो लोग हैं वो भी खांसी उसकी सुन सकते हैं। अगर वो डॉक्टर चैम्बर में है तो तब भी उसकी खांसी जो है वो डॉक्टर के चैम्बर से बाहर भी सुनी जा सकती है। इतनी शिद्दत के साथ और इतनी भारी आवाज़ के साथ उसकी और हैवीली उसकी आवाज़ होती है। तो जहाँ पर हैवी खांसी होगी, भारी खांसी होगी और दूर तक उसकी आवाज़ जा रही होगी तो वहाँ पर आप हायोसेमस अच्छे से सोच सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे कलकीरिया कार्प की। और कलकीरिया कार्प की जो खांसी होती है उसमें पेशेंट जो होगा वो एक झटका लगाएगा एक झटका लगाने के बाद फिर खामोश हो जाएगा, फिर कुछ देर के बाद फिर एक झटका लगाएगा। इस किस्म की जो खांसी होगी तो वहाँ पर बहुत अच्छे से आप कलकीरिया कार्प को सोच सकते हैं। अगर पेशेंट 2 बार झटका कर रहा है, खांसी करते हुए वो 2 बार झटका कर रहा है इस किस्म की अगर वो खांसी कर रहा है तो वहाँ पर आप पल्साटिला और मर्कसाल जो है वो उसको दे सकते हैं और बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आपको। और इसी तरह से अगर पेशेंट 3 झटके लगाता है खांसी के अगर खांसी करते हो वो 3 झटके लगा देता है तो इसी तरह से आप उसको क्यूप्रमेट जो है वहाँ पर सोच सकते हैं और उसको दे सकते। ये जो मरीज़ होंगे जो कलकीरिया कार्प है या पल्सा है या मर्कसाल है और जो क्यूप्रम का जो पेशेंट होगा, इन पेशेंट्स को ठंडा पानी पीने से इफ़ाका महसूस होता है, वो बार बार ठंडा पानी पीना पसंद करते हैं। इसी तरह से एक पेशेंट आपके पास रिपोर्ट होते हैं और खांसी के साथ उनको वॉमिटिंग हो जाती है या उल्टी हो जाती है। खांसी इतनी शदीद होती है
और उनको खांसते हुए उल्टी की कैफियत हो जाती है। जब बच्चे आपके पास रिपोर्ट होते हैं तो बच्चों को खांसी करते हुए उनका चेहरा जो है वो ब्लूइश कलर का हो जाता है या नीला पड़ जाता है। तो वहाँ पर आप मिफाइटिस जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। और मिफाइटिस ऐसी खांसी के लिए जहाँ पर वॉमिटिंग हो रही हो या बच्चों के खांसते हुए चेहरा नीला पड़ जाता है तो वहाँ पर आप मिफाइटिस को इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर भी आपको ये एक पेक्युलर सिम्टम मिलेगा कि मिफाइटिस का जो पेशेंट होगा वो भी ठंडा पानी पीने से इफाका महसूस करेगा या ठंडा पानी पीना पसंद करेगा। इसी तरह से एक अस्थामिक और एक लंबी खांसी होती है। जिस तरह से मरीज खांसते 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 फिर अस्थामिक कैफियत आ जाती है, उसमें उसका सांस भर जाता है और सांस के साथ उसकी जो कैफियत होती है उसमें आवाज़ की कैफियत आ जाती है। तो वहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं कैसिया सुफेरा। कैसिया सुफेरा की जो खांसी होगी वो एक लंबी होगी और अस्थामिक कफ होगी। उसके साथ दम कशी हो जाती है। पेशेंट जो उसका सांस जो होता है वो जल्दी से बहाल नहीं होता, क्योंकि वो लंबी ब्रीथ के साथ वो खांसी करता है। एक लंबे दौरे के साथ आधे मिनट तक 1 मिनट तक उसकी खांसी चलती रहती है। तो तब जाकर उसको वो चूँकि सांस बहाल करते हैं उसकी सांस जो है वो उखड़ जाती है। इसी तरह से एक हमारी मेडिसिन है कॉकस कैक्टाई। कॉकस कैक्टाई का जो पेशेंट होगा वो भी उल्टी की कैफियत रखता है, जहाँ पर उसके गले में एक भारीपन की आवाज़ होती है। गले में शदीद बगलम जो होता है वो चिपका होता है, इतना लेसदार होता है कि वो उसको निकालते हुए खांसी करते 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 उसको शदीद खांसी होती है और उसके साथ फिर वो वॉमिटिंग कर देता है। जहाँ पर आपने थोड़ा सा इसको डिफ्रेंशिएट करना है मिफाइटिस के साथ। मिफाइटिस की जो खांसी होगी उसमें गले का जो बगलम होगा वो चिपका होगा नहीं होगा, लेकिन वो खांसी शिद्दत में होगी। यहाँ कॉकस कैक्टाई में जो उसका बगलम होगा वो गले के साथ चिपका होता है और वो गले के बगलम को निकालने के लिए इतनी शिद्दत के साथ खांसी करता है कि उसी खांसी की वजह से उसको वॉमिटिंग हो जाती है। तो दोस्तों ये आज की जो हमारी ये वीडियो है ये पार्ट 1 है खांसी के हवाले से। चूँकि खांसी की बहुत ज़्यादा वजूहत भी होती हैं और सीजनल कफ भी होती है, अस्थामिक कफ भी होती है, कार्डियक कफ भी होती है। तो इन सब कफ को मैं कोशिश करूँगा कि जो अगला हमारी वीडियो हो उसमें मैं इसको कवर करने की कोशिश करूँगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी और इन्फॉर्मेटिव रही होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।